बिल्ली गाय बहुत अच्छी दोस्त थीं। दोनों रोज चांद की बातें करती थीं। एक दिन गाय ने चाय पीते हुए कहा, चलो चांद पर चलते हैं। बिल्ली मुस्कुराई और बोली, हाँ खूब मजा आएगा, चलते हैं। दोनों ने मिलकर एक प्यारा सा स्पेसशिप बनाया जो बहुत ही शानदार था। फिर दोनों उसमें बैठी और स्पेसशिप आसमान में उड़ चला। आखिरकार वे चांद पर पहुंची। वहां का नजारा एकदम सुंदर था। गाय और बिल्ली भारत का झंडा भी अपने साथ लाए थे और उसको चांद पर लगा दिया। पर तभी दोनों रोने लगी और कही, हम चांद तक आ गए, लेकिन किसी ने वीडियो को लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।